खांसी की। जी। बची जान बच गई, बहुत बढ़िया दवाई है। और मैंने अंग्रेजी दवाई 4-5 हज़ार की दवाइयाँ खा ली थी अच्छा। खांसी की, हाँ। और बस आराम कुछ नहीं। कुछ आराम और नहीं। इससे 4 दिन में मुझे आराम लगना शुरू हो गया, और अब बिल्कुल ओके हूँ। हाँ। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। कहाँ से बहुत है? बेहतरीन दवाई है। मैं नागल से हूँ, नागल से। नागल नागल से देवबंद से हूँ। वहाँ से स्पेशल लेने आए आप दवाई? जी। दोस्तों, इस दवाई के सेट को खरीदने के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करें। धन्यवाद।